नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर टाइपिंग मित्रा यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, डीएसएसएसबी का एग्जाम हो रहा है, जूनियर असिस्टेंट का डास ग्रेड 4 का। तो इसके बारे में क्या टाइपिंग रूल्स थे और कैसे कैलकुलेशन किए थे, हम इस वीडियो में देखेंगे और ध्यान से देखना। ये तो रूल दिए हुए हैं उस टाइम के, ठीक है। और यहाँ पे कुछ एक ऑर्डर आया था, एक बच्चे ने रिप्रेजेंटेशन लगाई थी कि उसकी टाइपिंग कैसे कैलकुलेट की, मुझे बताओ। तो सबसे पहले हम देखो नॉर्मल रूल देखते हैं। देखो इंस्ट्रक्शन यही दिए हुए हैं कि भाई आपका ये एडमिट कार्ड साथ लाना है, ये चीजें आपको कंप्यूटर प्रोवाइड किया जाएगा। हिंदी और इंग्लिश में एक ही दिन में होगा। यहाँ पे लिखा है हिंदी इंग्लिश में एक ही दिन में होगा टेस्ट। हिंदी में यहाँ पे कुरुति देव फॉन्ट दिखा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे देखो स्पीड दी हुई है कि भाई, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो टाइप राइटर का दिया हुआ है। ये टाइप राइटर पहले चलता था, टाइप राइटर मैनुअल टाइप राइटर, अब तो कंप्यूटर हो गया। तो यहाँ पे देखिए 35 वर्ड पर इंग्लिश की और 30 हिंदी की दी हुई है, जो नॉर्मल होती है। यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है, अब मैं बताता हूँ। ये आंसर शीट, टाइपिंग शीट। टाइपिंग शीट पे आपको अपना रोल नंबर लिखना है, देर आपने इन्विजिलेटर के साइन कराना है। मतलब कि वो टाइपिंग शीट देते थे, मतलब पेज देते थे, ये और पेज देते हैं, ठीक है। मतलब पेज से स्क्रीन पर टाइपिंग करवाएंगे, इसमें यहाँ पे ये लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे फिर देखो ये भी लिखा हुआ है कि द कमेंसमेंट ऑफ द टाइप राइटिंग टेस्ट इज इंडिकेटिंग बाई अनाउंसिंग द वर्ड स्टार्ट टाइपिंग। मतलब स्टार्ट टाइपिंग जैसे ही करेगा, सुपरवाइजर आप वो रिकॉर्ड करेगा टाइम, अपने वो जो स्टॉप वॉच है उसमें टाइम रिकॉर्ड करेगा, और जैसे 10 मिनट होती है वो स्टॉप बोल देगा, तो हमें मतलब लिखना रुक जाना है, ठीक है। तो मतलब ये नॉर्मल सॉफ्टवेयर होते होगे जो टाइम नहीं कैलकुलेट रहता है। अब की बार नए रूल आएंगे तो बता देंगे, पर अभी तो आपको इस हिसाब से करनी चाहिए। और ये पेज से बता रहा है कि आंसर शीट टाइपिंग शीट बोल रहा है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए कैंडिडेट मस्ट स्टॉप टाइपिंग सून एज स्टॉप्स टाइपिंग लिखा हुआ है। मतलब कि इससे पहले ना आप कुछ भी कर सकते हो, और इसके बाद आप न तो हटा सकते हो न डिलीट कर सकते हो, इसमें ऐसा लिखा है, ठीक है। और यहाँ पे ये सारे इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, ये मैं टेलीग्राम चैनल पर भेज दूंगा। देखो यहाँ पे एक और लिखा हुआ है, आफ्टर स्किल टेस्ट द कैंडिडेट शैल सरेंडर द क्वेश्चन पेपर एंड टाइपिंग शीट टू द इन्विजिलेटर विदाउट फेल। क्वेश्चन पेपर मतलब वही क्वेश्चन पेपर जिसमें आपके टाइपिंग का कंटेंट लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये सारे इंस्ट्रक्शन थे, ठीक है। मेन इंस्ट्रक्शन ये है। अब देखिए कैलकुलेशन कैसे होती है टाइपिंग की, वो बताते हैं। अब देखिए एक बच्चे ने रिप्रेजेंटेशन लगाई थी, जिस बच्चे का नाम था जितेंद्र कुमार। ये देखिए, दिस ऑर्डर शैल डिस्पोज द रिप्रेजेंटेशन डेटेड 18/2021 फाइल्ड बाय श्री जितेंद्र राठी। ये जितेंद्र राठी था, डास ग्रेड 4 की पोस्ट पर इसने अप्लाई किया था। इसने रिप्रेजेंटेशन लगाई थी कि किस हिसाब से इसका टाइपिंग हुआ है और इसको बताया जाए कि कैसे हुआ है। अब देखो ये है रिप्रेजेंटेशन टोटल इस बच्चे की। और यहाँ पे क्या बोल रहा है, डेट वाज आई रनिंग पेलर टू पोस्ट एन एडवाइस, आई फाइल्ड एप्लीकेशन राइट टू इन्फॉर्मेशन, आरटीआई इसने लगाई है। आई रिसीव्ड द रूल फॉर्मूला अंडर विच कर द टाइपिंग टेस्ट हैज बीन इश्यूड। टोटल की स्ट्रोक 5 की स्ट्रोक बराबर टोटल वर्ड। 5 की स्ट्रोक का एक वर्ड है। नेट स्पीड बराबर टोटल वर्ड माइनस मिस्टेक विथ पेनल्टी बटावा टाइम। ये फॉर्मूला था। आई रिसीव्ड कॉपी ऑफ टाइपिंग शीट, typing during test held ये with evaluation sheet that shows that I was made 27 error in the second para, first line word missing, whereas in fact no such word was there to be typed in question sheet which was provided me to type. There are also discrepancies found in result sheet। ठीक है, ये पूरा ये बता रहा है कि मेरा ऐसे ऐसे मेरे साथ हुआ था। अब अब ये बोल रहा है कि मैंने 2000 की स्ट्रोक टाइप किए हैं और मेरी एक्यूरेसी 95% थी, ठीक है। अब देखिए ये इसकी क्वालिफिकेशन बता दी कि भाई ये था, ये इसकी दे रखी है कि जितेंद्र राठी था, इसकी ये मार्क्स आए थे रिटर्न में, और ये इसके रिटर्न के रोल नंबर और ये स्किल टेस्ट के रोल नंबर। अब देखिए ये बता रहे हैं आपने कैसे कैसे काउंट किया था। ये देखो, ये देखिए यहाँ पे देखो एक शायद दिया हुआ होना चाहिए, नहीं दिया हुआ है क्या।
इसके बारे में बताएं कि इस बच्चे ने 1978 की स्ट्रोक काउंट किए थे, मतलब टाइप किए थे। टोटल वर्ड कितने हो गए? 1978 डिवाइड बाई 5 किए तो टोटल वर्ड कितने हो गए? टोटल वर्ड हो गए 395 5। नंबर ऑफ एरर विद पेनल्टी, मतलब कि इस बंदे ने 27 एरर किए तो 2 पेनल्टी हुई। 2 पेनल्टी मतलब 54 वर्ड चले गए। 27 एरर किए तो 54 वर्ड चले गए। तो 395.6 में से 54 आप घटाओ तो आपके बचे कितने बचे? 395 में से 54.6 घटाए तो -54 घटाए तो चौ 341.6 बचते हैं। 341.6 में 10 का डिवाइड किया तो कितना हुआ? 34.6। मतलब इस बच्चे की स्पीड 35 नहीं रही, इसलिए ये फेल हो गया। और ये टाइपिंग रूल पता है ये क्या है? ये आपको दिख रहा है ना, 2 वर्ड की पेनल्टी। या तो 10 की स्ट्रोक की पेनल्टी दे दो या 2 वर्ड की दे दो, क्योंकि 5 की स्ट्रोक है, इन्होंने 1 वर्ड काउंट किया है ना, तो ये दे दो। अब यहाँ पे देखिए, इसने ये पूरा डिटेल बताया है। मैं आपको ये भी भेज देता हूँ टेलीग्राम पर। टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। ये इसकी पूरी थी। इसकी इवैल्यूएशन शीट भी मैं देखता हूँ, अगर मिल जाए तो वो भी टेलीग्राम पर भेज देता हूँ। अब आपको टाइपिंग कैसे क्या करनी है वो मैं बताता हूँ। ये सेम फॉर्मूला डीएसएसबी का हमने हमारी टाइपिंग वेबसाइट में लगा रखा है। ठीक है, हमारे टाइपिंग का वेबसाइट का नाम है टाइपिंग मित्रा। टाइपिंग मित्रा हमारी वेबसाइट का नाम है। ये देखिए टाइपिंग मित्रा। आपको सिंपली इस वेबसाइट पर आ जाना है। सिंपली आके आपको यहाँ पे रजिस्टर बटन पर क्लिक करना है और अपना अकाउंट बना लेना है। फिर आप लॉगिन करोगे। जैसे आप लॉगिन करोगे आपको यहाँ पे दिखाया जाएगा। जैसे मैं लॉगिन आपको करके दिखाता हूँ। मैं लॉगिन करके दिखाता हूँ, शायद यहाँ पे तो सेव नहीं है रोल वो। मैं रोल सेव करके दिखा देता हूँ। जैसे मेरा सेव किया हुआ है। 1 मिनट। चलो उसी में दिखा देता हूँ। पासवर्ड सेव नहीं है। यहाँ पे आप गए, यहाँ पे आपने सिंपली लॉगिन किया, तो मैं लॉगिन करता हूँ। ये मेरा एक डेमो अकाउंट है जिसको मैं लॉगिन कर रहा हूँ। ठीक है, जैसे आप लॉगिन करोगे आपके पास ये पेज ओपन हो जाएगा, डैशबोर्ड आपका। ठीक है, ये डैशबोर्ड ओपन हो गया। सिंपली आपको एग्जाम्स पर जाना है। एग्जाम्स पे जाना और यहाँ पर डीएसएसबी का क्लिक करना है। जैसे डीएसएसबी क्लिक करोगे, मान लो ये पेज ओपन हो गया आपके। यहाँ पे स्टार्ट बटन पर क्लिक करोगे, ये आपके आ जाएगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वो क्या लिखा है, क्लिक हियर टू डाउनलोड पैसेज। इस पे जैसे क्लिक करोगे आपके वो पैसेज वाला डाउनलोड हो जाएगा। मतलब टेलीग्राम चैनल पे इसके पैसेज अवेलेबल है। आपको सिंपली इस पे टाइप करना है ऐसे। यहाँ पे देखिए ऊपर टाइमर लगा हुआ है। आप पैसेज का प्रिंट आउट निकाल सकते हो। ऊपर देखो टाइमर लगा है। अगर मान लो पेज से ना हो, बाद में इंस्ट्रक्शन आए कि नहीं आपकी स्क्रीन टू स्क्रीन टाइपिंग होगी, तो आपको सेटिंग में जाना है और यहाँ पे देखिए हाइड पैसेज दिया हुआ है, इसको आप शो कर लेना। यहाँ पे शो कर सकते हो, यहाँ से हाइड कर सकते हो। तो यहाँ से जैसे शो कर लोगे, जैसे मैं आपको सिंपली एक टाइप करके बताता हूँ। ये देखिए, मैंने ये एक वर्ड टाइप किया। अब देखिए ये है इसका पूरा इवोल्यूशन प्रोसेस। ठीक है, ये देखिए ये गलत क्यों दिखाई दे रहा है, इसके साथ देखो कॉमा है। इसमें हाफ मिस्टेक कुछ भी नहीं होता है, डायरेक्ट फुल मिस्टेक। देखो ए गलत हुई तो पेनल्टी कितने लगी? 10 की स्ट्रोक की पेनल्टी लगी, समझे आप? 10 की स्ट्रोक की पेनल्टी लगी। 10 की स्ट्रोक मतलब 2 वर्ड, तो वही है। नेट स्पीड देखो, की स्ट्रोक माइनस पेनल्टी डिवाइड बाई 5, मतलब कि ये वो हो गया बटा डिवाइड बाई टाइम। ये आपकी आ गई नेट स्पीड। वो ही फॉर्मूला लगा है। ये फॉर्मूला देखिए, ये फॉर्मूला यहाँ पे होगा, इसमें था ना, इसमें बच्चे ने बताया नेट स्पीड पर टोटल वर्ड माइनस मिस्टेक विद पेनल्टी बट्टा टाइम। तो हमने क्या की स्ट्रोक पर इवैल्यूएशन करके उसको वर्ड में कन्वर्ट कर दिया इस फॉर्मूला की तरह। तो कोई दिक्कत नहीं है, एक्यूरेसी। यहाँ पे देखिए आपको पूरा दिखाएगा आपने क्या मिस्टेक की है। यहाँ पे देखिए ये दिखाई दे रहा है आपने स्पेलिंग रिपीटेशन या कोई भी सब्स्टिट्यूशन किया है। यहाँ पे कैलकुलेशन फॉर्मूला दिखाई दे रहा है, कौन कौन से फॉर्मूला यूज किए जा रहे हैं। ठीक है, तो ये पूरा इवोल्यूशन प्रोसेस होगा।
तो आई होप आपको समझ में आ गया है कैसे टाइपिंग होगी। और ये जो रूल दिया हुआ है कि भाई 2 वर्ड कटेंगे या 3 कटेंगे, मैं आपको पीडीएफ भेज देता हूँ। ठीक है दोस्तों, चलो आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको टाइपिंग मेथड अच्छा लगा हो, और कमेंट जरूर करें।